क्या तुम एक जोलो चिप को खा सकते हो? तो अब तक मैंने 2-3 बार इस खतरनाक चिप को खाया जिसे खाना बहुत ही ज्यादा डेंजर होता है, लेकिन आज मैं इस जोलो चिप को 3 ऐसे तरीकों से खाने वाला हूँ जिससे मेरे को बिल्कुल भी मिर्च नहीं लगेगी शायद। तो सबसे पहले ऐसे पानी से धोकर खाना। फिर मैंने जल्दी से इस खतरनाक सी चिप को पानी से बहुत अच्छे से धो लिया और इसके ऊपर का सारा मसाला हटा दिया। लेकिन भाई जैसे ही मैंने इसे खाया मेरा कुछ ये हाल हुआ और पहला प्लान बहुत ही बुरी तरह फेल हो गया। अब दूसरा मेथड ऐसे दो चॉकलेट्स के बीच में लगाना। तो मैंने तो डेयरी मिल्क ले लिया और इस चिप को उनके बीच में अच्छे से लगा दिया एंड बहुत ही ज्यादा हिम्मत करके इसे भी खा लिया। और भाई स्टार्टिंग में तो मेरे को ठीक लग रहा था, लेकिन फिर से मेरा कुछ ये हाल हुआ। अब फाइनली इसके ऊपर चीनी लगाना। तो मैंने स्पाइसी चिप के ऊपर बहुत सारा हनी लगा दिया जिससे चीनी इसके ऊपर चिपक जाए और तैयार है हमारी आखिरी चिप। फिर मैंने हिम्मत करके इसे भी खा लिया एंड भाई इस बार मेरे को सच में बिल्कुल मिर्च नहीं लगी।